हाय एवरीवन, मधुस फूड फन हेल्थ में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैंने जो भी प्रोडक्ट्स यहाँ पर मुंबई में ख़रीदे हैं, होम अप्लायंसेस और बाकी चीज़ें, मैंने आपसे बोला था मैं आपको एक एक करके पॉकेट वीडियोस बनाऊंगी। तो आज के पॉकेट वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि इसमें मैं आपको पूरी कहानी बताने वाली हूँ। ये वाली पॉकेट वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है। तो अमेज़ोन के मैंने बेड्स ख़रीदे हैं। जो डबल बेड मैंने ख़रीदे हैं वो अमेज़ोन के सोलीमो ब्रांड के हैं, जिसका नाम है ऑप्टिमा क्वीन साइज़, जो कि सियाना चेरी कलर में मुझे पसंद आया था, जो आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं। अब इसमें जो सबसे बड़ी बात है, एक तो इसकी जो लंबाई है बहुत अच्छी है। 6 फुट 9 इंच लंबा और 5 फुट ऑलमोस्ट 7 इंच चौड़ाई इसकी बेड की, राइट। लेकिन इसमें जो गूफ अप हुआ वो मैं आपको बहुत क्लियर बता रही हूँ, सो दैट अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीद रहे हैं तो आप इसके बारे में अवेयर रहें। किसी भी प्रोडक्ट को जब आप किसी भी ऑनलाइन साइट से ख़रीदते हैं उसमें वो डिस्क्रिप्शन देते हैं। इनके डायमेंशंस के हिसाब से जो इन्होंने साइट पे डायमेंशंस दिए थे, इन्होंने कहा कि 80 इंटू 62 इंचेस के साइज़ का आप मैट्रेस ख़रीदिए। तो मैंने वही किया। मैंने अमोरे ब्रांड है, जो कि दिल्ली एनसीआर का ही ब्रांड है, मुझे उसके गद्दे पसंद आ रहे थे, मैट्रेस जो मुझे ऑनलाइन दिखे, तो मैंने एक उनका गद्दा सिलेक्ट किया। और गूफअप ये हुआ कि 80 जो लेंथ आई वो लेंथ बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। 80, क्योंकि जो बेड्स है ना, अगर तो बेड्स एक साइड से ओपन होते, मैं आपको दिखाती हूँ, बेड्स जो हैं वो दोनों तरफ से क्लोज्ड है। जो बैक रेस्ट है हेड के, वहाँ पे भी आपकी एक ऊपर पट्टी है, और जो फुट साइड में भी एक उसका एक बैक बना हुआ है, ताकि गद्दा जो है उसके अंदर फिट आए। और इवन साइड्स भी जो है ना, उनमें भी एक हल्की सी बिडिंग है जो कि गद्दे को फिक्स करने के लिए, सो दैट गद्दा बाहर सरक के बाहर ना जाए। इट्स अ प्रॉपर फिक्सिंग वाला एक स्ट्रक्चर दिया है। कुछ बेड्स जो होते हैं ना, उसमें ओपन एंड्स होते हैं, आपके पैर साइड में भी ओपन होता है, आपकी साइड्स में भी ओपन होता है, तो उसमें तो अगर 19-20 साइज़ का आपका गद्दा आ भी जाए तो चल जाता है। लेकिन अगर आप ये पर्टिकुलर मैट्रेस ख़रीदने जा रहे हैं तो आप बिल्कुल भी उनके डायमेंशंस जो उन्होंने दिया उस पर ट्रस्ट मत कीजिएगा। मेरी सजेशन है, मुझे जो मैट्रेस आई मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए किस तरीके से ये प्रोट्रूड कर रही है, बिल्कुल बाहर निकल के जा रही है। और ये क्यों निकली, ना तो इसमें मैट्रेस की कंपनी की फॉल्ट थी, ना मेरी फॉल्ट थी अमेज़ोन वालों की, जिन्होंने अपने बेड के जो इंस्ट्रक्शंस थी, डिस्क्रिप्शंस, उसमें उन्होंने जो मैट्रेस का साइज़ दिया था वो गलत दिया था। एक्चुअल जो साइज़ मेरा कारपेंटर नाप के गया वो निकला 79 इंटू 61, मतलब 79 इंचेस लेंथ इंटू ब्रेड्थ हो गई उसकी 61 इंचेस। अब एक एक इंच में बहुत फ़र्क पड़ता है भाई, देख लीजिए आपके सामने है ना। गद्दा बिल्कुल भी फिट नहीं आ रहा था, क्योंकि एक तो 80 इंच वो दिखने में, मेजर करने में टेप से मुझे 80 मिल रहा था, लेकिन उसकी जो चौड़ाई थी वो 58 निकली। और जो उसकी साइड्स में जो उसकी सिलाई करते हैं ना, जो उसकी पाइपिंग सी बना देते हैं, शायद वो पाइपिंग मिला के वो 80 को भी क्रॉस कर रहा था, तो वो बिल्कुल भी अंदर फिट नहीं हुआ। नाउ दोनों के मैं प्राइसेस बता रही हूँ आपको। जो बेड्स मुझको पड़े हैं, पहले तो दिस इज़ अ नॉन प्रमोशनल वीडियो, मेरे को इसके पैसे नहीं मिले, दिस इज़ नॉट अ पेड प्रमोशन, ना ही मैं इसका प्रोडक्ट का कोई प्रमोशन दे रही हूँ। मैं सिर्फ, अगर आप लोगों को ख़रीदना है और एक लीड्स चाहिए होती है, तो मैं आपको सिर्फ उतना गाइड कर रही हूँ। तो मैंने जो बेड्स ख़रीदे हैं अमेज़ोन सोलीमो ब्रांड का, ये डबल बेड क्वीन साइज़ का, जिसकी कि लंबाई बहुत ही अच्छी है। मतलब क्वीन साइज़ में जनरली पैर बाहर जाते हैं, ये ऑलमोस्ट 6 फुट 8 इंच गद्दे पे, गद्दा अगर है तो 6 फुट 8 इंच का गद्दा आपका आ रहा है लंबाई में। तो इट्स रियली समथिंग गुड। जो बेड्स हैं वो मुझको पड़े हैं 15,599 मीन्स 15,600।
अमेज़ोन से ऑनलाइन मंगाया था। लेकिन एक बात मैं क्लियर कर दूं कि अमेज़ोन के जो रेट्स हैं ना, ये डिफ़र करते रहते हैं। ये आपको भी पता होगा, जो लोग भी रेगुलर शॉपिंग करते हैं अमेज़ोन से, उनको पता होगा कि इनके जो रेट्स हैं, कभी सेल लगती है तो ये सस्ता भी हो जाएगा और कभी थोड़ा बहुत महंगा भी हो जाएगा। तकरीबन समझिए 500-1000 रुपये के आसपास 5 to 10% का इधर से उधर इनका चलता रहता है। तो ये मैं क्लियर कर रही हूँ सो दैट एक होता है ना माइंडसेट होता है, आप अपना माइंडसेट कर लेंगे कि मुझको तो ये 15,600 का मिलेगा और बाई चांस आपको ऑनलाइन महंगा मिले तो फिर आप कहेंगे मधु ने मुझको ठीक से बताया नहीं। और जो ये मैट्रेस है, अब मैं मैट्रेस की आपको पहले कहानी बता दूं, फिर मैं उसका रेट भी बताऊंगी। कहानी ये हुई दोस्तों कि ये मैट्रेस क्योंकि ठीक साइज़ का नहीं आया। अब जब मैं अमेज़ोन से शॉपिंग कर रही थी, और मैं आप लोगों को भी बता रही हूँ, जब उसके नीचे डिस्क्रिप्शन दिए होते हैं, आप हमेशा चेक करते हैं कि कोई भी आइटम जो है वो रिटर्नेबल है या नहीं है। तो मोस्टली जो बड़े आइटम होते हैं उनमें हमेशा ये लिखा होता है कि एक्सचेंज ऑप्शन है, रिटर्न आइटम नहीं है। लेकिन इस मैट्रेस में एक्सचेंज भी ऑप्शन थी और रिटर्न ऑप्शन भी थी। तो मैंने इसीलिए इसको पिक किया क्योंकि गद्दा एक ऐसी चीज़ होती है जिसका आपको एक्चुअली पता नहीं होता, यू डोंट फील इट, है ना। आप डिस्क्रिप्शन के हिसाब से डिसीजन तो ले लेते हो, लेकिन कई बार वो डिसीजन आपका गलत भी हो सकता है। तो सारी चीज़ें माइंड में रखते हुए जब मैंने देखा कि इसमें रिटर्न विंडो भी है, तो मैंने बेझिझक इसको ख़रीद लिया था। जब ये मैट्रेस आया और ये गुफअप हुआ साइज़ का, तो मैंने कॉल किया अमेज़ोन को। मैंने वो जो रिटर्न विंडो होती है अमेज़ोन पे, उस पे जाके मैंने रिटर्न डालने की कोशिश की। एंड दोस्तों स्ट्रगल शुरू हो गई वहाँ से। जैसे ही मैंने रिटर्न विंडो खोली, रिटर्न विंडो ने मुझे मैसेज दिया कि ये एक नॉर्मल रिटर्न नहीं है और इसके लिए आपको कस्टमर केयर पे बात करनी पड़ेगी। ओके, मैंने कस्टमर केयर पे बात करने के लिए रिक्वेस्ट दे दी, वहाँ से कॉल आ गया। कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव ने मुझको बोला कि मैडम इसके लिए मैं आपको एक अपनी टीम के पास फॉरवर्ड कर रहा हूँ और वो आपको हेल्प करेंगे। ओके, आगे फॉरवर्ड हुआ कॉल, बहुत देर तक वेट। चलिए फॉरवर्ड हुआ, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने पूरी कहानी सुनने के बाद जो मुझको जवाब मिलता है वो ये मिलता है कि मैडम ये तो आप रिटर्न नहीं कर सकते, एक्सचेंज कर सकते हैं। आई सेड व्हाट द हेल, आप क्या बोल रहे हैं? मैंने तो उसमें विंडो है, मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज सकती हूँ, मेरे पास रिटर्न की विंडो थी तभी मैंने ये वाला ख़रीदा, तो आप इसको रिटर्न में लीजिए, मैं दोबारा बुक करूँगी जो भी मुझे नया चाहिए होगा। दे सेड कि नो मैडम, ये आप रिटर्न नहीं कर सकते, एक्सचेंज होगा। बहुत देर तक वो मुझे इंसिस्ट करते रहे। जब मैं एडमेंट हुई कि सॉरी मेरे को ये चाहिए ही नहीं, ना तो मेरे को साइज़ फिट हो रहा है, और सबसे बड़ी जो बात थी, एक तो साइज़ एक्सचेंज में भी वो मुझको प्रॉपर साइज़ नहीं दे रहे थे जो मैं मांग रही थी। मैंने इवन एक्सचेंज के लिए भी उनसे पूछा कि अच्छा आप एक्सचेंज करेंगे तो मुझे क्या भेजेंगे, तो वो कहते जो आपने साइज़ बुक किया वही देंगे। अरे भाई, तो मैं क्या करूँगी? 80x60 जो आपने अपने अमेज़ोन के बेड के साथ में डायमेंशंस दिए थे वो तो गलत जा रहे हैं ना, वो तो फिट ही नहीं हो रहा। तो मैं दूसरा गद्दा भी अगर आप मुझे एग्जैक्ट 80x60 का भेज भी दोगे, जो मेरे पास 80x58 का आया था, तो भी तो वो फिट नहीं होगा ना, तो भी वो बाहर ही जाएगा। तो व्हाट पर्पस विल इट सॉल्व? बड़ी देर उस एग्जीक्यूटिव के साथ जिद्दोजहद करने के बाद अल्टीमेटली उन्होंने मुझे ये जवाब दिया कि मैडम इसके लिए तो आपको ना सेलर से बात करनी पड़ेगी। कम ऑन, आई एम बाइंग समथिंग फ्रॉम अमेज़ॉन एंड नाउ यू आर टेलिंग मी कि मुझे बात करनी पड़ेगी सेलर से। सो कहते हम लोग उनको आपका ये मेल भेज रहे हैं, फॉरवर्ड कर रहे हैं, और इन द मीन वाइल वहाँ से आपको उनका कॉल आ जाएगा। अच्छा, ये तो कहानी हुई अमेज़ॉन की। आई वॉज रियली वेरी डिसअपॉइंटेड, बट मेरे पास कोई चॉइस नहीं था। 12,907 रुपये मैं खर्च चुकी थी इस गद्दे के ऊपर, और मुझे अपने पैसे की फ़िक्र थी। इट्स माई हार्ड अर्न मनी। सो आई वॉज रियली वेरी वेरी अपसेट द वे दे वर हैंडलिंग माई क्वेरी। ओके, मेरे पास लकीली, मतलब मैं एमोरे कंपनी जिसका ये मैट्रेस मैंने ख़रीदा था, इसका मैं आपको लिंक भी दूंगी। There was nothing wrong with the mattress company.
भेजने से जैसे ही मैंने ऑर्डर बुक किया था उसके 3-4 दिन के बाद मेरे ख्याल से मेरे पास एक व्हाट्सएप पे मैसेज आया था कि हाय, आई एम फ्रॉम एमोरे कंपनी और हम आपका गद्दा भेज रहे हैं, लेकिन भेजने से पहले हम सिर्फ आपसे कंफर्म करना चाहते हैं कि जो आपने गद्दे का साइज़ बताया है वो ठीक है ना। तो मैं तो ओवर कॉन्फिडेंट थी ना, बिकॉज मैंने अपने आप से तो डायमेंशंस चेक किए नहीं थे, मेरे पास अभी बेड तो आया नहीं था। मैंने तो अमेज़ोन का बेड ख़रीदा था और उसके डिस्क्रिप्शन में जब 80x62 का गद्दा लिखा था और उसके अगेंस्ट में 80x60 का ले रही थी, तो भाई 1-1 इंच का दोनों तरफ से फ़र्क रहेगा, कोई बात नहीं, उतना तो आपकी बेडशीट जब आप टक करते हो तो उसमें हो जाता है, तो उससे कोई फायदा नहीं था मुझे। तो मैं तो उस पे चल रही थी ना, मेरी क्या गलती है। तो मैंने उनको बोला, तो उनको मैंने मतलब मिस्टर जो उनके व्हाट्सएप पे एग्जीक्यूटिव थे, उनको मैंने बोला या आई एम वेरी कॉन्फिडेंट, मैंने जो आपको साइज़ दिया है 80x60 वो बिल्कुल ठीक है। तो उन्होंने ओके कर दिया और उसी के बेसिस पे उन्होंने मुझको गद्दा भेजा। लकीली जिस दिन मेरे बेड्स की असेंबलिंग के लिए अमेज़ोन से बंदा आया, असेंबलिंग का मैंने आपको वीडियो दिया है ना, अगर आप भी वो ख़रीदते हैं और असेंबलिंग में आपको या आपके कारपेंटर को या रीअसेंबलिंग में कोई दिक्कत आती है तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो उसी के साथ साथ मेरा गद्दा भी आ गया। तो आई वॉज़ रियली वेरी हैप्पी कि चलो सेम डे मेरे बेड्स भी असेंबल हो रहे हैं और सेम डे मेरा गद्दा भी आ गया। जैसे ही गद्दा मैंने उसके ऊपर लगाया और फिट नहीं हुआ तो ये कहानी शुरू हो गई थी। चलिए, क्योंकि उनका व्हाट्सएप नंबर मेरे पास था तो साइमल्टेनियसली, क्योंकि अमेज़ॉन से तो मेरे को कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स मिल नहीं रहा था, मैंने उस एग्जीक्यूटिव को मैंने फ़ोन लगा दिया और उन्होंने मुझको बहुत अच्छे से अटेंड किया। फ्रैंकली स्पीकिंग ही वॉज़ वेरी कोऑपरेटिव। मिस्टर राज उनका नाम था, फ्रॉम एमोरे कंपनी, और उन्होंने मुझे बोला एवरीथिंग। ही सेड आपको क्या चाहिए, आपको रिप्लेसमेंट चाहिए या आपको रिफ़ंड चाहिए, जो आपको चाहिए हम कर देंगे। बट आई वॉज़ रियली नॉट वेरी कॉन्फिडेंट, आई वॉज़ टॉकिंग टू अ स्ट्रेंजर। मैं एक स्ट्रेंज आदमी से बात कर रही थी, जबकि ये काम अमेज़ोन को करना चाहिए था। तो मुझे वाकई में मेरे को ये नहीं पता था कि मैं सही इंसान से बात कर रही हूँ और मेरा काम हो जाएगा कि नहीं। आई वॉज स्केप्टिकल, इसमें मैं कोई दो राय नहीं बोलूँगी। लेकिन दोस्तों फाइनली, जैसे कहते हैं ना, ऑल इज़ वेल दैट एंड्स वेल। अमेज़ोन ने तो कुछ नहीं किया, बस सेलर को एक मेल भेज दिया और उसकी एक विंडो मुझे भेज दी, मेल की कॉपी, ताकि मैं वहाँ पर क्वेरी रेज करके सेलर से डायरेक्ट बात कर सकूँ। तो मेरी जो भी बात हो रही थी वो सेलर से डायरेक्ट हो रही थी। अमेज़ोन वॉज आउट ऑफ दिस पिक्चर एट ऑल। बड़े कूलली वो लोग बैठे हुए थे। यस, इनको परेशानी आई, मैं इन्हीं से बार बार कांटेक्ट कर रही थी। 5 दिन के बाद इन्होंने मेरा गद्दा उठा लिया और उसके बाद इन्होंने मुझे रिफ़ंड कर दिया। तो दोस्तों, जहाँ रिफ़ंड का टाइम आया वहाँ फट से अमेज़ोन से मेरे पास मेल आ गई कि हमने आपका रिफ़ंड प्रोसेस कर दिया है और आपका क्रेडिट जो है सोर्स अकाउंट में 5 दिन के अंदर आ जाएगा। तो आई वॉज़ रियली अमेज्ड। मैंने इतनी मेल्स भेजी आप लोगों को, मैंने कंप्लेंट्स भी करी, मैंने आपको पूरे प्रूफ्स दिए कि आप ही ने बेड में 80x62 का गद्दा लिख के भेजा है, तो कोई भी फॉल्ट पे नहीं है, ना एमोरे कंपनी ना मैं। तो आप लोगों ने तो पल्ला झाड़ लिया अमेज़ोन वालों ने, और सफ़र कौन कर रहा है? द सेलर, जिसको उठाना पड़ा, और उठाने के उन्होंने मुझे बाद में बताया उनको 800 रुपये अलग से उनको देने भी पड़े। तो 800 रुपये का चूना उनको लगा। मेरा ट्रबल, इतने दिन वेट करने के बाद मेरा काम नहीं बना। मैट्रेस जो था वो जिन लोगों को सॉफ्ट या मीडियम सॉफ्ट वाले चाहिए होते हैं उनके लिए बहुत अच्छा मैट्रेस है। और वो मुझे ये भी बोल रहे थे कि हमारे पास ऑर्थो वाले भी हैं, मुझे चाहिए था हार्ड। तो उन्होंने कहा हमारे पास ऑर्थो वाले भी हैं, आप हमारे वेबसाइट पे जाके चेक कर लीजिए और आप रीऑर्डर कर सकते हैं। लेकिन मुझे इतना टाइम नहीं था क्योंकि मेरे बेड्स लग चुके थे, और फिर से अगर मैं ऑर्डर करती तो वो 10 दिन 12 दिन कितने दिन लगते नया गद्दा आने में, मुझे नहीं पता था। तो इसलिए मैंने क्या किया, मैंने गई लोकल वेंडर के पास, वहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया जो मुझे चाहिए था, और उन्होंने मुझको 24 घंटे से भी कम टाइम में मेरे डायमेंशंस के हिसाब से उन्होंने अपना कारपेंटर भेजा घर में। कारपेंटर था या टेलर था, जो भी था,
तो वो आके इंच टेप लेके आए और घर में आके उन्होंने नापा प्रॉपर साइज़, जो कि निकला 79x61। अब देखिए 1-1 इंच का खेल भी कितना बड़ा हो जाता है, जहाँ पे कि आपका बेड चारों तरफ से फिट हो। तो ये कहानी बनी थी इस बेड की और उस मैट्रेस की। तो एमोरे ब्रांड का जो गद्दा था उस पे मैंने जब बैठ के देखा, इट वाज रियली सॉफ्ट एंड कोजी। तो जो लोग भी ऐसे गद्दे चूज़ कर रहे हैं जिनको सॉफ्ट और कोजी चाहिए, जैसे हम होटल्स में जाते हैं ना, तो जैसे घुस जाते हैं, उस टाइप का बेड था। तो अगर आप वो देखना चाहते हैं या इवन और भी, तो मैं एमोरे ब्रांड को बिल्कुल भी डिस्कार्ड नहीं करूँगी। मैं उनको रिकमेंड ही करूँगी आप लोगों को कि अगर आप चाहें तो उनकी वेबसाइट पे जाके चेक कीजिए, उनसे बात कीजिए, और अगर आपको वो डिलीवरी आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से दे रहे हैं तो आई थिंक दे आर गुड इनफ। हम उससे डायरेक्ट भी खरीद सकते हो इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू अमेज़ॉन। तो हाँ भाई, डायरेक्ट ही खरीदना चाहिए ना। जब अमेज़ॉन पल्ला झाड़ रहा है तो फिर अमेज़ॉन के थ्रू जाने की क्या ज़रूरत है। फिर हम डायरेक्ट ही लेते हैं ना, और डायरेक्ट लेने में वो लोग आपको डिस्काउंट्स भी दे देंगे ऑब्वियसली, क्योंकि अमेज़ॉन के थ्रू जा रहा है तो कुछ ना कुछ तो कमीशन अमेज़ॉन को भी मिलती होगी ना। दिस इज़ व्हाट आई फील। तो सॉरी अमेज़ॉन, दिस वाज अ वेरी बैड एक्सपीरियंस। अगर ये अमेज़ॉन के कोई एग्जीक्यूटिव्स या ऑफिशियल्स इसको देखते हैं, मेरी मेल्स का उन्होंने एक भी मेल का जवाब नहीं दिया, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि वो उनका ऑटोमेटेड रिप्लाई आता था कि विल गेट बैक टू यू विद इन 24 और 48 आवर्स। लेकिन वो 48 आवर्स शायद उनके अभी तक भी नहीं हुए हैं, तो मेरे को कोई रिप्लाई नहीं आया। बट हाँ, थैंक्स टू एमोरे ब्रांड पीपल, मिस्टर राज एंड हूसोएवर वाज इन्वॉल्व्ड, मेरा क्रेडिट मेरे अकाउंट में रेस्टोर हो गया है एंड मेरा सब मैटर सॉल्व हो गया है। तो ऑल इज़ वेल दैट एंड्स वेल, दिस इज़ हाउ द स्टोरी एंड्स। सो इतनी बड़ी कहानी बताने का आप लोगों को पर्पस सिर्फ ये है कि अवेयरनेस आपको भी पता होना चाहिए कि हम कई बार बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करके बहुत सारी चीज़ें मंगवाते हैं तो कुछ चीज़ें मिसफायर हो जाती हैं, और जो मिसफायर हो वो कम से कम दूसरों से शेयर कर लेना चाहिए सो दैट दूसरों के साथ वैसा ना हो। मैंने अमेज़ॉन के उस प्रोडक्ट के रिव्यू में भी ये पूरा लिखा है। ऑल्दो अमेज़ॉन का प्रोडक्ट रिव्यू फिर से वो उन्हीं के हाथ में होता है कि वो उसको अपलोड करने देते हैं या नहीं करने देते हैं, हम तो फीडबैक दे देते हैं। तो लेट्स सी वेदर दे आर जेन्युइन इनफ टू पोस्ट माई फीडबैक ऑन द साइट, और नहीं तो फिर मेरी ये वीडियो है आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए। बाय, टेक केयर। फिर मिलूँगी एक और एपिसोड में, और बहुत सी चीज़ें हैं मुझे आपको दिखाने के लिए, लेकिन वो होंगी छोटी छोटी। इतनी लंबी वीडियो सिर्फ बेड और मैट्रेस की थी। बाय, फिर मिलूँगी। टेक केयर।